हेलो जी, क्या हाल चाल। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइज मैं हूं आपका दोस्त प्रत्युष सैनी। तो आजकल हिमाचल में चल रहा है लॉकडाउन, तो बाहर का कंटेंट बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। मैं खुद अवॉइड कर रहा हूँ अभी थोड़ा बाहर जाना। तो स्टे होम, स्टे सेफ। जितना घर पे रहेंगे उतना ही सेफ रहेंगे। तो यहाँ पे मेरे घर के पास एक लोकेशन है, वहाँ पे आज मैं लगाऊंगा अपना ट्रैकिंग टेंट और आपको दिखाऊंगा आउटडोर कुकिंग। तो आज हम लेंगे फील पूरी ट्रैकिंग वाली। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दिखाता हूँ आपको आउटडोर किचन। तो गाइज़ ये है हमारी आज की लोकेशन। यहाँ पे हमने अपना टेंट लगाया हुआ, ट्रैकिंग टेंट। तो अभी हम करेंगे आउटडोर कुकिंग शुरू। चलो पहले आपको दिखाते हैं हमारा आउटडोर किचन। तो गाइज़ ये है हमारा आउटडोर किचन। आज पूरी फील लेंगे हम ट्रैक वाली, जैसे हम ट्रैक में खाना बनाते हैं। तो चलो आज हम बनाएंगे फ्रैंकीज़। चलो करते हैं स्टार्ट वीडियो को। तो गाइस फ्रैंकीज़ बनाने के लिए हमें चाहिए कुकुम्बर, प्याज, पनीर वगैरह। तो जो चटनी वगैरह बनाई हम घर से ही ग्राइंड करके लाए हैं। तो चलो अब शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं थोड़े से अपने इंग्रेडिएंट्स जो हम लाए हैं।
थी एक छोटी सी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एक्सक्लूसिव हिमाचल एंड आल्सो गिव योर वैल्यूएबल कमेंट इन कमेंट सेक्शन। बाय बाय यो।